हम सब लोग स्नीज करते हैं यानी कि छींकते हैं। पहले मुझे लगता था कि हम सब लोग एक जैसी साउंड निकालते होंगे, लेकिन हर लैंग्वेज में इसकी अलग अलग तरीके की साउंड होती है। चाहे कोई जापान में चीखता है तो अलग तरीके से चीखता है, कोई ब्रिटेन में चीखेगा तो अलग तरीके से चीखेगा, अमेरिका में अलग तरीके से चीखेगा, और इंडिया में अलग तरीके से। हिंदी में अलग तरीके से लोग चीखते हैं, इंग्लिश में अलग तरीके से चीखते हैं। जैसे आछू या आछी, ये चीखने के प्रकार हैं।